इंदौर की 2 नंबर विधानसभा में वैसे तो बीजेपी की गहरी पैठ है और यहाँ दादा दयालु का सिक्का भी जमकर बोलता है। इसी बीच 2 नंबर की राजनीति में कांग्रेसी नेता की आवाज़ जमकर चर्चाओं में है। दरअसल कांग्रेस नेता मोहन सेंगर ने पिछले दिनों 2 नंबर में ताल ठोकते हुए कार्यकर्ता सम्मेलन बुलाया था और सम्मेलन में मंच पर एक साथ नजर आए कांग्रेस नेताओं ने 2 नंबर में अपनी आवाज़ बुलंद की। इस मंच पर शहर कांग्रेस अध्यक्ष प्रमोद टंडन के बेबाक बोल भी सुनाई दिए और कुछ इस अंदाज में उन्होंने भाजपा नेताओं पर बयानों के तीर चलाए। नए संकल्प का हो और सबसे बड़ी बात इस क्षेत्र क्रमांक 2 में हमने कई बार सुना था कि इच्छाधारी नाग होते हैं। मैं जब 2 नंबर में आता हूँ तो यह कब्जाधारी नाग नजर आते हैं। जहाँ नजर जाती है भैया का कब्जा, दयालु का कब्जा, कृपालु का कब्जा। जिस जमीन पे नजर डालो तो भैया किसी की फेंसिंग और किसी का बोल, रजिस्ट्री किसी के नाम की और मालिक मेरे भैया लोग हो जाते। मैं कई बार कहता हूँ गरीबी का मजाक मत उड़ाओ। ये बेटे हमारे मिल क्षेत्र के मिलों को चलाने वाले हरनाम सिंह, देवी सिंह, काबले जी, पाठक जी, इन लोगों ने लड़ाई लड़ी मजदूरों की और आज पैसा दिला रहे मजदूरों का। अरे जो शहर जाना जाता था मेहनत के कामों के लिए, इज्जत के काम के लिए, पसीना बहता था, चिमनी से धुआं निकलता था, कपड़ा निकलता था और मजदूर के घर पे ईमानदारी का चूल्हा जलता था। आज क्या हो गया मेरा 2 नंबर में? मारो, पीटो, पढ़ाई लिखाई छोड़ो और दादा दयालु के शागिर्द बनकर 28 इंच की कमर वाला 48 इंच का हो गया, पेट्रोल पंप चलाता है, दुकान चलाता है, मकान चलाता है, कब्जे करता है। अरे धिक्कार है इसकी राजनीति। 2 नंबर विधानसभा में पहली कील ठोकने के साथ ही अपनी दावेदारी मजबूत करने वाले कांग्रेस नेता मोहन सेंगर के इस आयोजन में बेबाक टंडन आवाज कुछ इस तरह से बुलंद नजर आई। अरे राजनीति में आओ, जन सेवा करो, गरीब के आंख का आंसू पोंछो, माता और बहनों का आशीर्वाद लो और ये बुजुर्ग लोग को बैठे हैं उनके सर पर साफा बांधकर, गले में माला पहनाकर, उनको शाल और श्रीफल देकर सम्मान करो। ये मेरी कांग्रेस पार्टी क्या सिखाया भारतीय जनता पार्टी ने? गरीब को राशन मत दो, राशन कार्ड बंद कर दो, गरीब की झोपड़ी को उजाड़ दो, बड़ी बड़ी मल्टी बना दो, पेंशन मिलेगी नहीं, धंधा खुलेगा नहीं, रोजगार मिलेगा नहीं, फिर भी भैया क्या कहलाएंगे? भैया हमारे सबसे लोकप्रिय विधायक, भैया हमारे सबसे बड़े नेता देश के, अरे बड़े नेता देश के, और हंगे साड़ी कनकेश्वरी देवी ना स्कूल खोला, ना पढ़ाई लिखाई के लिए साधन दिया, लेकिन लोगों की दाल में हराम का खाने का चस्का लगा दिया। जो मेहनत करता, जो मजदूर था, जिसमें ताकत थी, उसके बल्ले माँ बाप की सेवा में लगते थे, आज उसके बदले माँ बाप के आंख में आंसू लेकर पुलिस थाने और उनके जेल में जाके बच्चों को रोटी और वकीलों को पैसा देकर छुड़वाने में लग जाते हैं। ऐसा मेरा 2 नंबर कभी नहीं रहा। क्या कर दिया तुमने 2 नंबर को? रोजगार दो, स्कूल खोलो, शिक्षा दो, माता बहनों को सम्मान दो, हत्याएं कम हो, बलात्कार कम हो, इसके बारे में तो कभी बात नहीं करी। 2 नंबर में कांग्रेस के लिए किला लड़ा रहे मोहन सेंगर के इस कार्यकर्ता सम्मेलन में कांग्रेस नेताओं ने एक साथ मंच संभाला और बीजेपी के खिलाफ एक साथ हल्ला भी बोला। ब्यूरो रिपोर्ट, MP न्यूज़, इंदौर।